before independence, there were lots of bonded labourers in the country. However, workers in bricklands continue to lead a bonded existence even after independence. Bricklin workers in Gujarat come from a number of different states like Chhattisgarh, Uttar Pradesh, Rajasthan and Maharashtra. Every season, they come after monsoons to bricklands located on the periphery of major cities like Ahmedabad, Gandhinagar, Vadodara and Palanpur. The workers face many difficulties. Different work like patla, jalai, bharai, nikasi is undertaken by different sets of workers. Most of the workers belong to scheduled caste, tribes or other marginalized sections of the society. Labor contractors who contract them also belong to the same communities. Their exploitation begins right with recruitment. किसी के पास तो खेती है, किसी के पास तो खेती नहीं है। आप गरीब आदमी किसी के पास खेती अधियम उठा के काम कर लेता है, कर्जा उर्जा हो जाते खेती में। और एक तो हमारी इतनी बार सिंचाई का साधन नहीं है, ऊपर से गिर गए तो हो गए और नहीं गिरी तो हो भी नहीं कर पाते हैं। कर्जा में डूब जाते हैं, जब कर्जा डूबे के बाद में कहा होते, जब कर्जा जब ज़्यादा हो जाते हैं तो बाल बच्चा कैसे पोसबो रे, कामा जाबो रे, काका आधार में छोड़बो, एक कारण से पूरा बाल बच्चा लेकर परदेश जा रहे हैं। अब परदेश जा को थी जो कमा कूद के फिर आता नहीं थी वह देश में तो जेकर ले रहे दो पैसा है ओकर मुझ ब्याज से ही जो फिर पटा देता फिर हाथ पे खाली। हमारे जो गरीब के जो दारी दूध है गरीब आदमी की, ये हमारे भाग नहीं पाते। न हमारे जमीने नहीं होता कन ज्यादा, और एक तो गांव में हमार कोई चीज के सिंचाई के साधने नहीं है, ये ज्यादा गरीबी है। पानी के साधन खेती पर हमारे ही नहीं है, एक कारण से लोग लेकर बाल बच्चा पढ़ा नहीं सका। ना हमारे जो गरीबी है ये जो है हमारे आगे पढ़ नहीं बढ़ सका। हमारे जो गरीबी है यहीं तक मैं रुक जा, गरीबी की गरीबी। Workers are paid on a piece rate basis. Except for the patla workers, all other workers get less than the statutory minimum wages. Even the patla workers are paid only 100 rupees per day. After working up to 16 hours a day, that is only 50 rupees for 8 hours of back-breaking work. The workers cannot leave the kiln if they want. If they insist on leaving, then their wages are settled at half the rate decided beforehand. Workers are forced to work as they are bonded by the advance they have taken before starting work. Threats, indecent language and physical violence are very common. Patla workers begin their day early at 3 a.m. in the morning and continue till late night. These hard-working labourers are not even given electricity connection by the employers. They buy kerosene and burn it in the night, facing danger of snake and insect bite. These hard-working patla workers are paid 250 to 300 rupees for 1,000 bricks made. The jalai workers who work for 12 hours a day in two shifts of 6 hours each are paid 100 rupees per day. Even these low wages are not easy to get. The settlement takes place at the end of the working season. There is no written documentation. Workers are at the mercy of employers for a just settlement. मैं कमलेश बोल रहा हूँ, कमलेश कुमार पाटले के तरह के रहने वाला हूँ, जिला बिलासपुर छत्तीसगढ़ के रहने वाला हूँ। मेरा कुछ ठेकेदार ने लाया था के तरह वाला समीर ने ईद भट्ठे में काम कराने के लिए ढोलके एरिए में इकराल भाई के भट्ठे में। मैं उधर काम कर रहा था तो आया था तो हमको 2 महीना बैठा के खिला दिया। उसके बाद पानी का परेशानी हुआ, लकड़ी का परेशानी होता, हमको सेठ बोलता है लकड़ी नहीं गिराएंगे, वो नहीं करेंगे,
तो हम लोग बोलते हैं छुट्टी मांगते हैं, तो सेठ बोलता है, सरदार भी बोलता है कि हम छुट्टी नहीं देंगे। तो हम बोला कि नहीं रहेंगे, तो बोलता है आधे पैसे में हिसाब करके भेजूंगा, रेट नहीं दूंगा पूरा। और कौन बोलता है उसको मेरे पास बुलाओ, ऐसे बोलता था। और 10,000 पैसा पटा के मैं वहाँ से आया हूँ, तो बड़ा मुश्किल से मेरे को हिसाब किया है। रात में इन भट्टों में काम करने वाले मजदूरों की संख्या लाखों में है। हमारी यूनियन ने केवल अहमदाबाद गांधीनगर विस्तार में ही लगभग 400 भट्टों को की सूची बनाई है, और इन भट्टों पर लगभग 80,000 मजदूर काम करते होंगे। गुजरात के जो भट्टा मालिक एसोसिएशन है, उनके ही जो अखबार में आंकड़े दिए गए हैं, उसके अनुसार राज्य में लगभग 15,000 चिमनी भट्टे और 20,000 हाथ भट्टे हैं। तो निश्चित रूप से इन भट्टों में काम करने वाले मजदूरों की संख्या लगभग 20 लाख से कम नहीं होगी। ज़्यादातर ये जो श्रमिक हैं, ये प्रवासी श्रमिक हैं और दूसरे राज्यों से पलायन करके गुजरात में काम करने आते हैं। भट्टा मजदूरों की जो सबसे विशेष परिस्थिति वो ये है कि जो ईंटें बनने वाला मजदूर है, ये बहुत ज़्यादा मेहनत करता है और दिन में लगभग 16 घंटे मजदूर को काम करना पड़ता है। इसके बावजूद ज़्यादातर मजदूर बंधुआ परिस्थितियों में काम करते हैं, और बहुत सारी संख्या में मजदूर ऐसे हैं जिनको कि इतनी मेहनत करने के बाद भी जब वो सीजन के बाद वापस जाते हैं तो उनके ऊपर टूट निकलती है। बंधुआ परिस्थितियों का मुख्य कारण है मजदूरी कम होना। मजदूर एडवांस लेकर के आता है और इतने लंबे समय तक काम करता है, रात दिन काम करता है, उसके बावजूद जब आखिर में हिसाब होता है तो उसके ऊपर वापस टूट निकलती है, यानी कि उसकी जो उसने एडवांस लिया है और जो खर्ची ली है उसको मिला के भी मजदूरी जो है वो उससे ज़्यादा कम पड़ती है, तो उसको वो वापस सीजन के लास्ट में मालिक का कर्जा बन जाता है, और अगले साल फिर उसको वापस दोबारा से और ज़्यादा कर्जा लेकर के आना पड़ता है। इस तरह से ये चक्र बन जाता है जो कि लगातार साल दर साल चलता रहता है। Workers have to purchase ration at high cost in the local market. Even though they are entitled to cheap ration because of their poverty status, their ration cards do not work in the destination areas. यूनियन के काम का एक प्रमुख पक्ष यही रहा है कि हमने सरकार को भट्टों की वास्तविक स्थिति की जानकारी दी है। हमने जो अलग अलग जगहों पर भट्टे हैं और जो मजदूरों की समस्याएं हैं, इनको हम सरकार के सामने लेकर के गए हैं, और इसमें हमको सरकार का सहयोग भी मिला है। जो रूरल लेबर कमीशन का विंग है, इन्होंने हमारी मदद की है, और जो हमने भट्टा मालिकों के साथ में समझौता किया मेहसाणा ज़िले में, उसमें हमको श्रम विभाग की मदद मिली। गांधीनगर अने अहमदाबाद जिलामां काम करता श्रमयोगीओ, ईट भट्ठामां काम करता श्रमयोगीओ सामान्य रीते अन्य राज्योमांथी वधारे आवे छे, अने अन्य राज्योमांथी जे श्रमयोगीओ आवे छे एमां जे लोको जे पद्धतिथी आंतरराज्य श्रमयोगीओए स्थळांतर करवानुं थाय एनी पद्धतिओने सामान्य रीते अनुसरवामां आवती नथी, एटले કેટલાક શ્રમિક કાયદાઓના પાલનમાં મુશ્કેલીઓ અનુભવીએ છીએ। ગ્રામ પંચાયતનો જે વિસ્તાર છે, કાર્ય વિસ્તાર છે, એમાં જે ઈંટ ભઠ્ઠાઓ આવેલા છે એમાં લઘુત્તમ વેતનધારો, આંતરરાજ્ય સ્થળાંતરિત ધારો, એ બંને કાયદાઓનું અમલીકરણ ગ્રામ શ્રમ તંત્રના અધિકારીઓ મારફત કરવામાં આવે છે, અને ફેક્ટરી એક્ટ નીચેની જે કેટલીક જોગવાઈઓ છે એમાં યોગ્ય રીતે કાયદાઓનું પાલન થયું છે કે કેમ એની ચકાસણી માટે અલગ તંત્ર કામ કરે છે। શ્રમયોગીઓ અન્ય રાજ્યોમાંથી આવે છે એમાં જે ઠેકેદારો મારફત આવે છે અથવા તો જે વચેટિયાઓ મારફત આવે છે, જે મુકાદમો મારફત આવે છે, તેમના દ્વારા જે રાજ્યમાંથી તેઓને લાવે છે, શ્રમયોગીઓને લાવે છે ઈંટ ભઠ્ઠામાં કામ કરવા માટે, એમને ત્યાંથી જે લાયસન્સ અને અન્ય વિધિઓ જે અનુસરવાની હોય છે તે અનુસરવામાં આવતી નથી એવું અમને સામાન્ય રીતે અનુભવે જણાતા, એ બાબતે માલિકો અને ઠેકેદારો અને મજૂરો ત્રણેયને સંયુક્ત રાખીને અમારા દ્વારા સમજૂતી આપવામાં આવે છે, અને જ્યાં સુધી શ્રમયોગીઓને લઘુત્તમ વેતન ચૂકવવામાં આવે છે કે કેમ એને લગતી જે ફરિયાદો આવે છે અથવા તો એમને ગોંધી રાખવામાં આવે છે એવી ખાસ ફરિયાદો અમને મળે છે, એમાં જેવી ફરિયાદ અમને મળે શ્રમયોગી તરફથી
અથવા તો જે તે કેટલાક કિસ્સાઓમાં જે તે રાજ્યના જે તે જિલ્લાના કલેક્ટરો પણ અમને સીધી ફરિયાદ ગાંધીનગર કે અમદાવાદ કલેક્ટરને મોકલતા હોય છે અથવા શ્રમ આયુક્ત કચેરીને મળતી હોય છે. એમાં તુરંત સામાન્ય રીતે એ જ દિવસે અથવા તો બીજા દિવસે જ અમારા તંત્રના ઇન્સ્પેક્ટર દ્વારા જે તે ઇજપત્રની મુલાકાત લેવામાં આવે છે અને જ્યાં પણ આવી રીતે કોઈ શ્રમયોગીને બંધક બનાવ્યા હોય એવી રજૂઆત હોય એની તાત્કાલિક તપાસ કરી સાચી સ્થિતિની જાણકારી મેળવવામાં આવે છે અને જો કોઈ આવા બંધક જણાય તો એને મુક્ત કરાવવા માટેની પણ કાર્યવાહી કરવામાં આવે છે. The bricklands are mostly located away from the main habitations. So when a worker falls ill or gets hurt, it is difficult to find a hospital. The owners are only interested in their work. The workers lack basic facilities like clean drinking water or a roof over their head. They toil hard so that you and I can have a roof over our heads. जैसे हम लोग उधर उधर से बिलासपुर से यहाँ आते हैं काम करने के लिए तो हम लोग 1000 ईंट बनाते हैं उसमें हमारा 100 ईंट ले लेता है वो तो हमको 1100 ईंट बनाने पर हमारा 1000 पट्टी बनता है जिससे हम लोग जो मजदूरी बनता है वो बनता है लेकिन 100000 अगर हम लोग कुंवार से यहाँ आए हैं 100000 ईंट बनाए हैं तो 100000 में हमारा 10000 ईंट काट देता है 10000 ईंट काटने से उसका कितना पैसा होता है उसको जोड़ो और ऊपर से हम लोग इधर बीमार पड़ते हैं उसको जोड़ो कितना पैसा लगता है यहाँ जाओगे इंजेक्शन लगवाओगे 150-200 भी ले लेता है यहाँ कुछ व्यवस्था नहीं पीने के पानी में इतना कीड़ा है कि साला उसको पीने का मन नहीं लगता है हाँ बड़ा बड़ा कीड़ा लाल लाल वाला हरा सा वही तो सब बहजा उल्टी दस्त करवाता है इधर देखो तो खड्डा में पानी नहीं है उसी में नहाना उसी में सब चीज़ देखो तो वहाँ मालिक के यहाँ वो टंकी भी तरीक़ा से नहीं बनवाया है जितना बड़ा गड्ढा है उतना बड़ा टंकी है इसमें हम लोग गुजारा नहीं हो पाता हम लोग बिलासपुरी है अच्छे से तालाब में नहाते हैं यहाँ तो कुछ व्यवस्था ही नहीं है ऐसा ऐसा यहाँ मैंने ठेकेदारों ने हमसे वहाँ वादा करके लाते हैं वो पूरा नहीं कर पाते ऐसा यहाँ है लेकिन क्या करोगे अब आ गए हैं तो थोड़ा बहुत अपना कष्ट भोग के ही जाएंगे लेकिन दोबारा नहीं आएंगे. Drinking liquor is common amongst workers. Illegally brewed liquor is freely available at shops outside the bricklands. Workers spend a substantial part of their income on liquor. The hard 16-hour work day makes them find relief in liquor. However, cheap liquor also makes them susceptible to a number of illnesses. In spite of working so hard for most of the day, workers are forced to drink dirty water, bathe in the open, and suffer abuses from owners. हमारा यूनियन मजदूरी के मुद्दे पे और महिलाओं के मुद्दे पे भी काम कर रहा है इस साल यूनियन के पास में 2 महिला उत्पीड़न के केस आए हैं जिसमें से एक केस धोड़का का केस है और जिसमें महिला जो है वो मारवाड़ी बहन है और उनकी उम्र भी बहुत कम है 17-18 साल के बीच की वो बहन है उनके साथ में वहाँ के ही जो मेहता हैं वो प्रजापति समुदाय से बिलोंग करते हैं उन्होंने उस बहन को बहला फुसला के घर से उनको भगा के ले गए माँ बाप को कुछ बताया नहीं उन्होंने और जब उनके पास पैसे ख़त्म हो गए तब वो लोग वापस घर पे आ गए और जो माता पिता थे वो लोग तो भट्टे पे ही रहते थे और जब उनको पता चला ये यूनियन काम कर रही है तो वो हमारे पास मदद के लिए आए हमने पुलिस स्टेशन में जाके FIR लॉन्च करवाई पर पुलिस ने भी बहुत 2 दिन लगातार हम पुलिस पे प्रेशर बनाए रखे तब जाके उन्होंने FIR लॉन्च की पर पुलिस इस बात पर अड़ गई कि नहीं लड़की तो 18 साल की है और अपनी मर्जी से गई थी फिर हमने प्रेशर किया कि आप मेडिकल करवाइए और उसकी मेडिकल जांच करवाइए कि इसके साथ कुछ क्या हुआ है या नहीं हुआ है मेडिकल रिपोर्ट में ये बाहर आया कि लड़की नाबालिग है और उसको भगा के लेके गए थे पलायन जो पारिवारिक पलायन है और बहुत सारे जगह के लोग एक ही जगह पर साथ में रहते हैं तो संभावना बढ़ जाती है कि बहनों के साथ में ऐसी सारी घटनाएँ होना स्वाभाविक लगता है बहुत सी बार At times,
marriages also take place in kilns. Deliveries also happen without proper sanitary requirements. Children are probably the worst sufferers. Forced to accompany their parents to distant places, they lose out on education. They start working at a very early age. Hard labor at this early age stunts their future growth. Tying their future to a stake. और जो इन भट्टा मजदूरों की विशाल संख्या है इसमें से ज़्यादातर जो मजदूर हैं वो किसी भी यूनियन के सदस्य नहीं हैं। फलस्वरूप मजदूरों को कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। सीजन के लास्ट में जब हिसाब होता है तो कई बार मालिक जो है पूरा हिसाब नहीं करते हैं। ऐसी परिस्थिति में मजदूर के पास कोई चारा नहीं होता है और जो भी उसको मालिक हिसाब देता है उसको लेकर के वापस जाना पड़ता है। इसी प्रकार से जो भट्टा मजदूरी का रेट है, जो पाटले मजदूरी का रेट है, वो बहुत कम था और इसमें भी सुधार की आवश्यकता थी। तो मजदूरों को संगठित करने के लिए, मजदूरों की मजदूरी बढ़ाने के लिए, उनकी कार्यस्थितियों में परिस्थितियों में सुधार करने के लिए यूनियन का गठन किया गया। जो पाटला श्रमिक थे इनकी मजदूरी में 30% तक वृद्धि हुई है, जो कि एक प्रकार की ऐतिहासिक वृद्धि कही जा सकती है। 230 रुपये प्रति 1000 ईंटों से भाव बढ़ करके 300 रुपये तक भाव पहुँचा। 70 रुपये प्रति 1100 ईंटों में मजदूरी की वृद्धि हुई है, जो कि बहुत बड़ी वृद्धि थी। पहली बार ऐसा हुआ कि मजदूरों का हिसाब जो था लास्ट में वो उनके पक्ष में निकला, टूट नहीं निकली और मजदूर पैसा लेकर के वापस गए। यूनियन भविष्य में भी इसी प्रकार से काम करती रहेगी। हमारा प्रयास रहेगा कि हम सरकार के साथ बेहतर टाइप कर सकें, सरकार के साथ बेहतर समन्वय स्थापित कर सकें। और जो हमारा यहाँ का क्षेत्र है, यहाँ भी अभी बहुत फैलाव की आवश्यकता है। और अहमदाबाद, गांधीनगर के अलावा पूरे गुजरात राज्य में बहुत बड़ी संख्या में इन भट्टे मौजूद हैं। तो एक तो हमारा कार्यक्रम रहेगा कि हम अपने काम को और सघनता दें, जो दूसरे श्रमिक हैं पाटला श्रमिकों के अलावा वहाँ तक हम पहुँच पा रहे हैं। इसके अलावा हम क्षेत्रीय विस्तार भी करना चाहेंगे तो पूरे क्षेत्र में, पूरे गुजरात में हम विस्तार पा सकें। और साथ ही साथ जो अन्य राज्यों में भी जो इन भट्टा श्रमिक काम करते हैं, जिनकी परिस्थिति लगभग एक जैसी ही है, तो उन सभी श्रमिकों के साथ मिलकर के हम राष्ट्रीय स्तर पर इन भट्टा मजदूरों की जो मांगे हैं उनको रख सकें और उनकी स्थिति में सुधार ला सकें।